हेलो दोस्तों, कैसे हो। तो आज जा रहे हैं मिट्टी लाने के लिए और मैं रिंकी मोहित, क्योंकि हमारा जो चूल्हा है ना घर में खाना बनाने वाला, उसके लिए मिट्टी ख़त्म हो गई थी। जहाँ पे है हमारे वहाँ का देवी जी का मंदिर, माता रानी का। और यहाँ पर मैं अभी मिट्टी खोदने में लग गई हूँ। यहाँ पर थोड़े थोड़े पत्थर भी आ रहे हैं मिट्टी में और एक कट्टा भर के हमने यहाँ पर तैयार कर दिया है। ये देखो, और ये देखो रिंकी ले जा रही है मिट्टी का कट्टा, क्योंकि आजकल बारिश की वजह से ना मिट्टी भी थोड़ी गीली हो रखी है। और ये देखो डॉगी भी हमारे साथ है। हम इसको घर में चैन से बांध के आ रखे थे और फिर भी आ गया हमारे साथ ही। और अभी हम घर को जाने लगे हैं। आज के लिए दोस्तों इतना ही, बाय।